ये देखिए दोस्तों कैसे ये गाय बॉक्सिंग करने जा रही है और यहाँ से बंदर मंकी जा रहा है। दोनों को बीच घमासान युद्ध होगा। दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब ये देखिए कैसे ये बंदर गाय को मार दिया। ओह माय गॉड, ये क्या हुआ है? गाय प्लीज़ इसके लिए सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। देखो ये गाय को देख भी किया गई। अब तो मार देखो गाय का कैसे बंदर को मार भगाती है। वाओ, मज़ा आ गया, ट्रॉफी जीत गई गाय। इसके लिए लाइक जरूर